ताज़ा चावल हो या रात का बचा हुआ चावल हो, दोनों ही चावलों से ये रेसिपी लाजवाब बन के रेडी होती है। ये साउथ इंडिया की फेमस रेसिपी है लेमन राइस। चलिए इसे फटाफट से रेडी कर लेते हैं। एक पैन में ऑयल गरम करेंगे, उसमें डालेंगे हम हाफ टी स्पून उड़द दाल, चना दाल और थोड़ी सी मूंगफलियाँ। इन सबको चटका लेंगे अच्छे से। उसके बाद इसमें कड़ी पत्ता, हरी मिर्च डाल देंगे। अब इसमें हम हल्दी और नमक ऐड कर देंगे। हल्दी की जब भुनी भुनी सी खुशबू आने लगे तब इसमें राइस ऐड करेंगे और 5 मिनट तक कुक करेंगे। फाइनली इसमें नींबू का रस मिलाएंगे और हमारा लेमन राइस रेडी है। एंजॉय करिए।